अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मोहम्मद इकबाल और आप देख रहे हैं वेला स्टूडियो। तो आज मैं आपको फ़ोटो डायरेक्टर की फिर से एडिटिंग सिखाऊंगा। तो सबसे पहले फ़ोटो डायरेक्टर ओपन करेंगे। ओपन होने में थोड़ा टाइम लगता है, ये कोई 1 से 2 सेकंड लग जाता है। तो ये स्टार्ट होगा, एडिट पे जाएंगे, कैमरा में जाएंगे। यार यहाँ पे आपकी पिक को मैं अपनी पिक उठा लेता हूँ। ये वाली पिक है, इसका बैकग्राउंड का अगर बैकग्राउंड इरेज करना सीखना है एक एक क्लिक में तो कमेंट करना। अब आप मेरा फेस देख सकते हो कितना वो हो रहा है, दाने वगैरह। तो फाइनली हम एडजस्ट पे जाएंगे। नीचे आपको एडजस्ट नज़र आ रहा होगा। एडजस्ट के जाके फर्स्ट वाले को बढ़ा देंगे। आप देखते रहना, सही है जैसे जैसे बढ़ाते हैं। और यार चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। इसको भी बढ़ा देंगे, इसको भी बढ़ा देंगे, इसको भी। अभी इसको कम कर देंगे, इसको हल्का सा बढ़ाएंगे, इसको कम करेंगे, शायद हाँ कम करेंगे। और इनका कोई काम नहीं, बस अब डायरेक्ट लास्ट वाले पे जाए। इन दो रेड वालों को बढ़ा देंगे, ये देख सकते हैं आप। इन दो रेड वालों को हमने बढ़ा देना है। फिर ऑरेंज पे क्लिक करना है, आपको नीचे ऑरेंज नज़र आ रहा होगा, इस पर क्लिक करना है। ये ऑरेंज पे हो गया। फर्स्ट वाले को इतना रखना है माइनस में, और इसको प्लस में। आपको जैसा अच्छा लगे उतना कर लेना। देखो पहले कैसे थी और अब कैसे है। तो यार देखो ना, अभी वैसे स्क्रीन शॉट से बनाता हूँ तो इतनी सही नहीं बनती, मतलब कुछ ना कुछ हो जाता है। यार ये क्या होगा। तो यहाँ से इसको सेलेक्ट किया, आगे जाएंगे, इस पर क्लिक करेंगे। यार इस पे फर्स्ट वाले पे क्लिक करेंगे, हमारा फेस ये खुद वो कर देगा। और हमने बस एडजस्ट करना है कि इसको कितना रखें कितना नहीं रखें। मतलब अगर आपके मुँह पे ज़्यादा दाने एक्ने वगैरह तो आप इतना रख सकते, नहीं तो आपकी मर्ज़ी। उसके बाद इधर जो है उसके सेकंड वाले में अपने पूरे फेस पे इसको कर लेना है। चलो अभी मिलते हैं इसके बाद फेस। चलो पूरा मैंने अप्लाई कर लिया है, देख सकते हो पहले कैसी थी और अब कैसी लग रही है। तो इसको भी डन करते हैं। डन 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 कर लिए। इसके साथ वाले में जाएंगे, फर्स्ट वाले पे जाएंगे, फिर आगे जाएंगे। अब आप इनमें से कोई भी कर सकते हो, जैसे कि अभी देख सकते हो मैं ये कर रहा हूँ, तो आप भी कर सकते हो। तो चलो इसी के साथ वीडियो करते हैं ना। अगर वीडियो अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना। बाय।